बॉडी हैवी लगती है, वेट इजीली बढ़ रहा है, कफ कोल्ड बार बार होता है, ये स्लो मेटाबॉलिज्म नहीं कफ इम्बैलेंस हो सकता है। आयुर्वेदा में बॉडी 3 दोषा से बनी है, वात पित्त कफ। कफ कंट्रोल्स स्टेबिलिटी, इम्यूनिटी एंड लुब्रिकेशन। कफ बढ़ने पर वीकनेस, लेजीनेस, लो मोटिवेशन, वेट गेन और स्वेलिंग, कोल्ड, कफ, साइनस, लो डाइजेशन ये सब होता है। कफ को बैलेंस करने के लिए जिंजर टी, जिंजर वाटर, जीरा वाटर और अवॉइड डेयरी प्रोडक्ट्स, मिल्क प्रोडक्ट्स, एक्सेस स्वीट्स, लाइट वार्म डाइट ले, डेली एक्सरसाइज। अगर कोल्ड, कफ, साइनस, वेट, पीसीओडी ये कफ टाइप लग रही है तो आप हमें डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं, डीएम कफ फॉर आयुर्वेदिक कंसल्टेशन।